नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम के अंदर जब आप कोई रील अपनी अपलोड करते हैं तो आपकी रील में जो है आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलती है। जो भी आप ऑडियो लगाते हैं वो यहाँ पर म्यूट हो जाती है, आपको यहाँ पर जो है ऑडियो से रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाती है, आपको ऑडियो सुनाई नहीं देती। तो ऐसे में आपको क्या करना है, जिससे आपकी रील वगैरह जब आप डालेंगे तो आपकी ऑडियो में कोई प्रॉब्लम ना आए, उसके लिए आपको क्या करना है, कैसे अपनी रील को अपलोड करना है और कैसे उस ऑडियो को यूज़ करना है। जैसे कि एक वीडियो है मेरे सामने, यहाँ पर इसकी ऑडियो है, इसको यूज़ कैसे करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। कोई भी आपकी रील वगैरह हो उसको यूज़ कैसे करना है, उसकी ऑडियो को मैं आपको डिटेल में बताऊँगा। जैसे आप ये लगा लीजिए, तो इसको आपको करना क्या है, सबसे पहले तो इस रील को आपको जो है सेव करना होगा गाइस। इस रील की जो ऑडियो है मुझको अपने जो है रील में यूज़ करनी है इसकी ऑडियो। तो सबसे पहले इसको सेव कर लिया मैंने। सेव करने के बाद गाइज अब आपको जो है अपनी रील्स वगैरह जो भी है उसमें इस ऑडियो को यूज़ करना है। तो उसके लिए आपको क्लिक करना है, अपनी रील बनानी होगी आपको। यहाँ पर रील बना लेते हैं गाइज। आपको यहाँ पर जो है अपनी रील बनानी होगी, रील पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर कोई भी रील आप बना सकते हैं। सपोज कर लीजिए में आने के बाद ऊपर सेव पर क्लिक, सेव सर्च करना है। यहाँ पर आपको जो आपकी ऑडियो थी वो यहाँ से आपको मिल जाएगी। यहाँ पर इस वीडियो का जो ऑडियो यूज़ करना था यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा गाइस, ठीक है। यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। आपको इसका ऑडियो यूज़ करना है तो आपको नीचे ऑडियो पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर यूज़ ऑडियो पर क्लिक करना है और जो आपकी वीडियो थी गाइज यहाँ से आपको उस पर सिलेक्ट कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर ये ऑडियो आ चुकी है। आपको जो अपनी वीडियो में ऐसे ही ऑडियो को यूज़ करना और फिर म्यूट, आपको आपके जो ऑडियो प्रॉब्लम है रील्स के अंदर वो आपको देखने को नहीं मिलेगी। ईजिली आप अपनी वीडियो को अपलोड कर पाएंगे, रील को अपलोड कर पाएंगे, आपको किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी गाइज। अगर गाइज फिर भी आपका ये काम ना करे तो उसके बाद मैं आपको एक और सॉल्यूशन बता देता हूँ। आपको रिपोर्ट सबमिट करनी होगी, अपनी जो है प्रोफाइल पर आना होगा और सेटिंग पर क्लिक कर लेना है। सेटिंग में आने के बाद आपको हेल्प देखने को मिलेगा, हेल्प पर क्लिक करना है। हेल्प में आने के बाद आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो है आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। फिर से इस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको रिपोर्ट सबमिट करनी है। रिपोर्ट क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको गैलरी पर क्लिक करके स्क्रीनशॉट ऐड कर देना, जो भी आपकी प्रॉब्लम थी उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पर ऐड करना और यहाँ पर आपको लिखना है, हेलो इंस्टाग्राम टीम, इन माई इंस्टाग्राम व्हेन आई अपलोड माई रील एंड आफ्टर अपलोड रील साउंड नॉट वर्किंग, सो प्लीज़ फिक्स दिस प्रॉब्लम एज सुन एज पॉसिबल। आपको ये लिखना है और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आपको सबमिट कर देनी है ये आपकी जो रिपोर्ट है और आपकी जो प्रॉब्लम है 101% जो है सॉल्व कर दी जाएगी इंस्टाग्राम की तरफ से विदिन 24 आवर्स के अंदर। और आपको अपडेट ज़रूर कर लेना है गाइज अपने इंस्टाग्राम को, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है, अपने इंस्टाग्राम को अपडेट रखिए आप। सबसे पहला काम तो आपको अपडेट ही रखना होगा गाइस। जैसे ही अपडेट कर लेंगे तो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय, टेक केयर, लव यू।